ये देखे हमारे भाई कच्ची कुमा लेके आए थे सेल के लिए। कच्ची कुमा दिखाओ, इधर कर, सीधा कर जा रहे हैं, ये हो गया। ये कच्ची कुमा लेके आए थे इतना बड़ा। अब भाई इसने कछुआ पाला था, मैं नहीं पालिया। ठीक है कि नहीं, तू नहीं पाला। तो अब ये कह रहे जी मैंने ये सेल करना है, ठीक है। ये कछुआ साहब आंखें चमक रहे हैं, ठीक है।